नमस्कार दोस्तों, मैं निशांत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस चैनल मेक नॉलेज में। और आज की इस वीडियो में हम डीजल इंजन के एफिशिएंसी के फॉर्मूले को डिराइव करेंगे और देखेंगे कि डीजल इंजन का एफिशिएंसी ज़्यादा होता है या पेट्रोल इंजन का एफिशिएंसी ज़्यादा होता है। तो चलिए आज की इस वीडियो को करते हैं शुरू। तो देखिए, तो मैंने डीजल इंजन के पीवी और पीवी प्लॉट को यहाँ बना रखा है, ठीक है। ये मैंने पिछले वीडियो में ये समझाया था 1 2 3 4 वाले प्रोसेस को। अगर आपको मेरी पिछली वीडियो देखनी है तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो देखिए, यहाँ से मैं पहला प्रोसेस कौन सा था आपका, कंप्रेशन प्रोसेस। तो इसमें हम क्या देते हैं, वर्क देते हैं, ठीक है, वर्क देते हैं, वर्क वर्क ड्यू टू कंप्रेशन। दूसरा सेकंड प्रोसेस क्या था, 2 से 3 प्रोसेस, ये है आपका हीट एडिशन प्रोसेस, ठीक है। इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं, हीट ऐड करते हैं। तो इसमें हम Q1 हीट ऐड किए, मान लीजिए ये Q1 हीट ऐड किए। थर्ड प्रोसेस क्या था, एक्सपेंशन। इसमें हमको वर्क मिलता है, तो वर्क डन ड्यू टू एक्सपेंशन। 4 से 1 हीट रिजेक्शन प्रोसेस। इसमें क्या होता है, हीट निकलता है, जो आपकी हॉट गैसेज होती है वो निकल जाती है 4 से 1 प्रोसेस में। तो मान लीजिए मैं हीट रिजेक्शन प्रोसेस को Q2 से दिखाता हूँ। तो देखिए, एफिशिएंसी अगर आपको निकालना है तो एफिशिएंसी और किसी भी अगर क्लोज सिस्टम का, ये किसी भी का ओपन हो या क्लोज हो, उसका एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होता है। तो उसका एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है n इक्वल टू 1 माइनस Q2/Q1, ठीक है। जहाँ पे Q2 क्या है, हीट रिजेक्शन, हीट रिजेक्टेड, ठीक है, हीट कितना आप रिजेक्ट किए, और Q1 क्या है, कितना आप हीट उसको दे रहे हो। तो देखिए, यहाँ से अगर मैं Q2 का वैल्यू निकाल लूँ और Q1 का वैल्यू निकाल लूँ और इसको यहाँ पे पुट कर दूँ, तो मेरी हमारी एफिशिएंसी का फॉर्मूला हमको मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए, चलिए हम Q2 और Q1 को फाइंड करते हैं। तो देखिए, हम इसमें जो फ्लूइड लिए हैं वो कौन सा है, वो एयर लिए हैं, ठीक है। ये जो आपका एयर है, इसमें साइकिल में जो घुमा रहे हैं, जो इंजन के अंदर डालते, वो कौन सा लिए थे, एयर लिए थे। तो देखिए, जब भी हम कोई भी आइडियल गैस, तो एयर क्या है, आइडियल गैस माना जाता है एयर को। तो जब भी अब हम Q1 निकालते हैं, हीट एडिशन कितना होगा, ठीक है, यहाँ मैं निकाल लेता हूँ, यहाँ समझाता हूँ आपको Q1 कितना होगा। तो देखिए, जब भी मैं हीट Q1 निकालते हैं, तो जब भी हम किसी भी आइडियल गैस को हीट देते हैं, ठीक है, हीट सप्लाई करते हैं, तो उसको कैसे फाइंड किया जाता है। तो देखिए, अगर आप हीट दे रहे हैं, कांस्टेंट प्रेशर पे दे रहे हैं, तो हम लिखते हैं Q1 इज इक्वल टू, मान लीजिए इस आइडियल गैस का मास m है, ठीक है, मास m है जिसको हम हीट दे रहे हैं। मैं इसको और अच्छे से समझाऊँ तो अच्छा रहेगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। ऐसे मैंने ऑटो साइकिल में समझा रखा है। मान लीजिए मैंने इसमें m kg मास लिया, m kg मास ऑफ आइडियल गैस लिया, एयर लिया है, ठीक है, एयर इसका मास m kg है। इसको जब मैं हीट दूंगा, तो हीट मैं इसको दो तरह से दे सकता हूँ। या तो इसको कांस्टेंट प्रेशर पे दूंगा, प्रेशर इक्वल टू कांस्टेंट रहेगा जब मैं हीट दे रहा हूँ, तो ठीक है, ये हीट दे रहा हूँ, ये हीट दे रहा हूँ, तो प्रेशर कांस्टेंट रहेगा, या फिर वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा। हमने देखा भी है इसमें दो प्रोसेस में। एक में ऑटो साइकिल में क्या किए थे हम, और पेट्रोल इंजन में ध्यान दीजिएगा, जब हम वॉल्यूम कांस्टेंट था तब हीट दे रहे थे, और डीजल इंजन में क्या करते हैं, कांस्टेंट प्रेशर पे हीट देते हैं। तो कैसे निकालते हैं हीट को, तो देखिए, इसका फॉर्मूला होता है Q इज इक्वल टू, अगर आप कांस्टेंट प्रेशर पे हीट दे रहे हैं तो m, जितना मास ऑफ एयर है, ठीक है, m Cp, ये स्पेसिफिक हीट एट कांस्टेंट प्रेशर, इसका वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, ठीक है, Cp। ऐसे एयर का आपको पता होना चाहिए Cp और Cv क्या होता है। Cp m Cp और dt, और dt क्या है, चेंज इन टेम्परेचर, कितना चेंज इन टेम्परेचर आया जब आप m मास को उसको Q हीट दिए हैं, तो कितना उसके टेम्परेचर में चेंज आया। मान लीजिए इसका टेम्परेचर, इनिशियल टेम्परेचर था T1 और इसका फाइनल टेम्परेचर हो गया T2 हीट देने के बाद में, तो क्या लिखोगे आप, Q इज इक्वल टू m Cp फाइनल माइनस इनिशियल, T2 माइनस T1। उसी तरह ये आपका हीट एडिशन प्रोसेस हो गया। अगर आप कांस्टेंट वॉल्यूम पे हीट ऐड देते, ये तो कांस्टेंट प्रेशर पे आप दिए, कांस्टेंट वॉल्यूम पे देते, तो बस Cp की जगह आपको Cv लिख देना है, Q इज इक्वल टू m Cv dt, ठीक है। ऐसे हम यहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर पे दे रहे हैं हीट, इसलिए मैं कांस्टेंट प्रेशर को समझाया हूँ यहाँ पे, ठीक है। उसी तरह से आप हीट रिजेक्ट किसी भी चीज़ से करवाओगे, तो हीट रिजेक्ट का भी सेम फार्मूला होगा। हीट रिजेक्ट का फॉर्मूला क्या होगा, आप हीट रिजेक्ट करवा रहे हो, मान लीजिए ये मास है आपका, m मास है, ये आपका m मास है, इसका मास m है। अब आप इससे हीट निकाल रहे हो,
यहाँ से मान लीजिए मैं दिखाता हूँ कि हीट निकल रहा है, ये Q2 हीट निकला इससे, और इसका जब इनिशियल टेम्परेचर कितना था T1 था, और फाइनल टेम्परेचर कितना हो गया T2 हो गया। ध्यान दीजिएगा, इनिशियल टेम्परेचर हीट जब आप निकालने से पहले तो उसका टेम्परेचर कितना था T1, और जब आप हीट Q2 निकाल लिए, रिजेक्ट करवा दिए हीट को, तो किसका फाइनल टेम्परेचर कितना हो गया T2। तो इसका आता है एक्सप्रेशन Q2 इज इक्वल टू, अब देखिए हीट जो निकालते हैं हम हमेशा कांस्टेंट वॉल्यूम पे इस इंजन में निकालते हैं, ऑटो हो या डीजल हो। तो अभी मैं कांस्टेंट वॉल्यूम ही लेके चल रहा हूँ, प्रेशर कांस्टेंट पे नहीं लेके चल रहा हूँ। तो हीट रिजेक्शन प्रोसेस आपका कैसा, अभी तक आपने जितना भी देखा है वो कांस्टेंट वॉल्यूम प्रोसेस है। तो Q2 इज इक्वल टू एम सी वी इंटू डी टी। अब ये डी टी क्या होगा, देखिए आप हीट रिजेक्ट बोल चुके हैं कि हीट निकल रहा है, ठीक है, तो आप इसका बस मैग्नीट्यूड लिखोगे, और मैग्नीट्यूड क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। और मैं पॉजिटिव क्यों होना चाहिए मैं आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। तो एम सी वी, अब ये देखिए T2 माइनस T1 करोगे तो नेगेटिव आ जाएगा, क्योंकि T2 कम है T1 से। अगर मैं लिखूंगा यहाँ पे T2 माइनस T1, तो T2 माइनस T1 क्या है, निगेटिव वैल्यू है, तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, T1 माइनस T2, ठीक है, ये हीट रिजेक्ट। अब आप ऐसा क्यों, आप ऑलरेडी बोल चुके हो कि हीट रिजेक्ट कर रहा है, तो आपको यहाँ निगेटिव साइन दिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी ये निगेटिव मान चुके हो कि Q2 है। अगर आप ये लेते हो एक्सप्रेशन T2 माइनस T1, तो क्या होगा, ये भी निगेटिव आएगा, और एक ऑलरेडी आप मान चुके हो कि Q2 जो है वो रिजेक्ट हो रहा है, तो क्या हो जाएगा, हीट का क्वांटिटी पॉजिटिव आ जाएगा। और जब भी पॉजिटिव आता है तो हम क्या एज्यूम करके चलते हैं कि हीट जो है वो हम दे रहे हैं सिस्टम को। आपको समझ में आ जाएगा, अगर नहीं समझ में आया अभी तक तो चलिए अब मैं इसको शुरू करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे Q1 क्या हो जाएगा, Q1 जो हीट आप दे रहे हो, यहाँ पे मैं अगर Q1 लिखूँ, Q1 इज इक्वल टू, आप कांस्टेंट प्रेशर पे हीट दे रहे हो, और कहाँ से कहाँ तक, T3 से T2 तक। तो M मान लीजिए इसका मास M है, Cp T3 माइनस T2। Q2 क्या लिखोगे, Q2 इज इक्वल टू, हीट रिजेक्ट करा रहे हो 4 से 1 तक, तो इसका क्या लिखोगे, कांस्टेंट वॉल्यूम पे है ये, तो एम सी वी। अब देखिए यहाँ पे आप T1 माइनस T4 नहीं लिखोगे, फाइनल माइनस इनिशियल नहीं लिखोगे, T4 माइनस T1 लिखोगे, T4 माइनस T1, सॉरी यहाँ पे T1 हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे T1 हो जाएगा, और आप T1 और Q1 और Q2 को इस एक्सप्रेशन में पुट कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे अगर हम T1, अगर हम मान लीजिए एम सी वी T1 माइनस T4 लिखते हैं, ठीक है, यहाँ पर एम सी वी T1 माइनस T4 लिखते तो क्या दिक्कत आता, ये अगर लिखते तो ये हम लिखे हैं, ये लिखते, ये होना तो ये चाहिए, क्योंकि डेल्टा टी क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल होना ये चाहिए। तो देखिए यहाँ अगर आप पुट करोगे Q2 का वैल्यू, तो ये क्या आएगा, निगेटिव आएगा, ये निगेटिव वैल्यू आएगा, Q1 तो पॉजिटिव आएगा, ये तो पॉजिटिव आएगा, ये निगेटिव आएगा, और यहाँ ऑलरेडी निगेटिव है तो यानी प्लस हो जाएगा, और आपका एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, 1 से ग्रेटर देन हो जाएगा। तो आप ऑलरेडी, और आप जानते हो कि एफिशिएंसी जो होती है वो हमेशा 1 से कम ही रहती है, कभी भी 1 या 1 से ज़्यादा नहीं हो सकती है, तो हमेशा एफिशिएंसी आपकी 1 से कम रहेगी। तो आपको ऑलरेडी, आप क्योंकि मान चुके हो कि Q2 रिजेक्ट हो रहा है, इसलिए आप यहाँ पे नेगेटिव साइन ऑलरेडी ले चुके हो फॉर्मूले में, तो यहाँ पे Q2 को आपको पॉजिटिव दिखाना होगा। तो ये चीज़ें मैंने पहले ही बता रखी है, लेकिन फिर से मैं बता दे रहा हूँ, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आपको समझ में आना चाहिए। तो Q2 हो गया MCV। अब इसको आप पुट कर दीजिए यहाँ पे, तो N इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये देखिए ये MM कट जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा आपका, मैं पुट ही कर देता हूँ, Q2 इज इक्वल टू MCV T4 माइनस T1, और ये आपका हो जाएगा MCP T3 माइनस T2। अब ये MM कट गया, अब N इक्वल टू 1 माइनस CV बाय CP T4 माइनस T1 डिवाइडेड बाय T3 माइनस T2। अब देखिए एक रेशियो होता है CP बाय CV इक्वल टू गामा, ठीक है, ये एडियाबेटिक प्रोसेस का ये रेशियो होता है, एडियाबेटिक गलती से बोल दिया मैंने, आइडियल गैस के लिए। तो CP बाय CV इक्वल टू गामा, तो ये देखिए CP बाय CV अगर इसको आप लाएंगे तो क्या हो जाएगा, यानी कि आपका ये ऐसा आ जाएगा, N इक्वल टू 1 माइनस 1 बाय गामा, ठीक है, T4 माइनस T1 बाय T3 माइनस T2, ये आपका हो गया 1 बाय गामा। अब देखिए ये आपका एफिशिएंसी आया इन टर्म्स ऑफ
इन टर्म्स ऑफ आया आपका टेम्परेचर, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर आया, एफिशिएंसी इन टर्म्स ऑफ टेम्परेचर अगर आपको फाइंड करना हो तो आप यहीं तक निकाल कर छोड़ दीजिए। लेकिन हम ऐसा करते नहीं है, एफिशिएंसी को हमको कंप्रेशन रेशियो हमको किस में दिखाना रहता है एफिशिएंसी को, तो एफिशिएंसी को हमको दो चीज़ों में दिखाना रहता है। कौन कौन सा, तो देखिए एफिशिएंसी को हम दिखाएंगे इन टर्म्स ऑफ कंप्रेशन रेशियो, ठीक है, ये वाले के रेशियो में आरके के टर्म्स में दिखाएंगे और कट ऑफ रेशियो आरसी के टर्म्स में दिखाएंगे। एक्सपेंशन के टर्म्स में नहीं दिखाते हैं क्योंकि जो हम चाहते हैं कि जो मेरी एफिशिएंसी हो वो कट ऑफ रेशियो पे डिपेंड करे और कंप्रेशन रेशियो पे डिपेंड करे, यानी कि अगर इसको हम डिक्रीज करें इंक्रीज करें तो क्या फ़ायदा होगा वो हम चाहते हैं। एक टेम्परेचर को तो हमको एलिमिनेट करना होगा, टेम्परेचर वाले टर्म को, तो चलिए इसको कैसे एलिमिनेट करेंगे वो देखते हैं। तो इसको हम इसी प्रोसेस के हेल्प से एलिमिनेट करेंगे। अब देखिए आप सारे प्रोसेस का जो जो इक्वेशन है वो सारे को लगाते जाइए और सारे को फाइंड कर लीजिए। तो देखिए आप एक चीज़ देखे होंगे कि अगर हम T4 को, मान लीजिए हम T4 को T3 के टर्म में एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है, यहाँ पे मैं बता देता हूँ T4 इज अ फंक्शन ऑफ T3 और समथिंग यहाँ पे कुछ होगा, ठीक है, T1 भी होगा आपका T3 का फंक्शन और कुछ होगा, ठीक है, T2 भी आपका हो जाएगा T3 और कुछ फंक्शन होगा और T3 तो T3 रहेगा ही। तो देखिए फाइनल जब आप पुट करोगे T4 का वैल्यू, T1 का वैल्यू, T2 का वैल्यू जब इस इक्वेशन में पुट करोगे तो आपका क्या हो जाएगा, T3 के टर्म में रहेगा और T3 ऊपर से और नीचे से कैंसिल हो जाएगा और बाकी जो बचेगा वो आपका कंप्रेशन रेशियो और आपका कट ऑफ रेशियो का ही टर्म बचेगा। तो चलिए हम T4 को T3 के टर्म में एक्सप्रेस करते हैं, पहले T4 से ही चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे T4 कहाँ पे है, यहाँ इस और इस प्रोसेस में, यहाँ से यहाँ वाले प्रोसेस में आपको, यहाँ सॉरी आप इस प्रोसेस में, यहाँ वाले प्रोसेस में, तो देखिए आप T4 को T3 के टर्म में आपको लाना है। देखिए T4 को T3 के टर्म में लाना है तो आपको इस इक्वेशन को देखना होगा। इस इक्वेशन में T4 और T3 दोनों हैं। तो चलिए ये कौन सा इक्वेशन है, एडियाबेटिक एक्सपेंशन है। तो एडियाबेटिक एक्सपेंशन के लिए, एडियाबेटिक के लिए कौन सा फार्मूला होता है, T इन टर्म्स ऑफ V, ठीक है, तो इसका फार्मूला होता है आपका एडियाबेटिक का T इंटू वी टू दी पावर गामा -1 इक्वल टू कॉन्स्टेंट होता है, कांस्टेंट, ठीक है। अब हम इसी फॉर्मूले को इस प्रोसेस पे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, T3 इंटू V3 का पावर गामा -1 इक्वल टू T4 इंटू V4 का पावर गामा -1। देखिए ये प्रोसेस T इंटू वी का, इसका दोनों का प्रोडक्ट जो होना चाहिए वो कांस्टेंट होना चाहिए। तो देखिए टेम्परेचर इंटू वॉल्यूम का प्रोडक्ट इक्वल टू कांस्टेंट है, इसके बराबर है, जो यहाँ पे है वही यहाँ पे होगा, ठीक है, एडियाबेटिक प्रोसेस आप जब करवाओगे तो ये आपका आ गया। अब देखिए इसमें आपको T4 इन टर्म्स ऑफ T3 चाहिए तो आप T4 को यहाँ रख लीजिए, T4 इक्वल टू, आप T4 को रख लीजिए और बाकी सारा टर्म तो है ही, T3 इंटू V3 बाय V4 का पावर गामा -1 आ गया आपका। अब एक काम करिए, ये V4 और V3 जो भी आ रहा है ना वो आप उसको 3 रेशियो में कन्वर्ट करने का कोशिश करिए। इन रेशियो में या तो आप उसको कंप्रेशन रेशियो में दिखाइए, या उसको आप एक्सपेंशन रेशियो में दिखाइए, या उसको आप कट ऑफ रेशियो में दिखाइए। ये तीनों रेशियो में आप उसको दिखाइए। तो देखिए V3/V4, इसमें V3/V4 नहीं है, इसमें देखिए इसमें है, तो आप क्या लिख सकते हैं, एक्सपेंशन रेशियो, V4/V3 को एक्सपेंशन रेशियो। तो यहाँ पे V4, देखिए V4/V3 होता है RE के बराबर, तो यहाँ पे V3/V4 है तो यानी कि 1/RE हो जाएगा, यानी कि T4 इज इक्वल टू T3 इंटू 1/RE का पावर, ये RE है, ठीक है, ये E है, गामा -1। ये हो गया आपका एक इक्वेशन, ये हो गया आपका इक्वेशन 1। अब देखिए हमको यहाँ से RE को भी हटाना होगा क्योंकि हमको जो एफिशिएंसी दिखानी होती है वो कंप्रेशन रेशियो और कट ऑफ रेशियो के फॉर्म में दिखाना होता है। डीजल इंजन में कंप्रेशन रेशियो और कट ऑफ रेशियो, तो RE के मदद से आप इसको कैसे लाओगे, तो यहाँ से मैं बता देता हूँ। देखिए अगर आप इसका प्रोडक्ट करोगे RE इंटू RC, ठीक है, RE इंटू RC का प्रोडक्ट करो, देखिए RE इंटू RC इक्वल टू होता है आपका RK होता है। अब कैसे होता है इसको आप यहीं से कर लो, देख लो, इसको करो V4/V3 इंटू V3/V2। देखिए V4/V3 RE, RC का वैल्यू V3/V2 और आपका कितना आया, ये इस दोनों को प्रोडक्ट किए तो
तो आ गया आपका V4 बाय ये V3 कैसे V4 बाय V2। अब देखिए अगर आप डायग्राम में देखोगे तो जितना V4 है उतना ही V1 है, तो आप V4 के जगह पे क्या लिखोगे, आप V4 के जगह पे V1 पुट कर दीजिए, ठीक है। तो यानी V4 के जगह पे V1 पुट कर दिए, यानी कि आपका इसका प्रोडक्ट कितना आ गया V1 बाय V2। अब देखिए आपका आर के का वैल्यू कितना है, आर के का वैल्यू V1 बाय V2। तो ये वाला एक चीज़ को आप याद रखिएगा, क्या है ये, आर ई इंटू आर सी, आर ई इंटू आर सी जो होता है वो आपका आर के बराबर होगा। ये वाला चीज़ को बस आप याद रखिएगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं आगे। तो आर ई इंटू आर सी हो गया मेरा, ये आ गया। तो ये यहाँ आप क्या लिख सकते हो, यहाँ पे आप लिख दीजिए, इस साइड में मैं लिख दे रहा हूँ T4 इक्वल टू आर ई के जगह पे क्या लिखोगे, देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आर ई इंटू आर सी इक्वल टू आर के बराबर है। तो आर ई का वैल्यू क्या हो गया, आर ई इज इक्वल टू आर के बाय आर सी। तो यहाँ पे आप पुट कर दीजिए T3 इंटू आर ई का, तो ये आपका आ जाएगा आर के नीचे आ जाएगा, आर सी ऊपर हो जाएगा, तो आर सी बाय आर के का पावर गामा -1। ये आपका आ गया इक्वेशन 1 T4 का वैल्यू। देखिए अब T4 के वैल्यू को आपको इस इक्वेशन में पुट करना होगा, यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ T3 आ गया है T4 का वैल्यू। अब T1 को भी इन टर्म्स ऑफ T3 आप कैसे निकालोगे वो आप सोचिए, T1 इन टर्म्स ऑफ T3। तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो देखिए T1 के लिए हम क्या करेंगे, इस प्रोसेस में हम एडियाबेटिक वाला इक्वेशन लगाएंगे T1 निकालने के लिए, ठीक है। यहाँ पर T1 निकालने के लिए, यहाँ पर देखिए T1 को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इस वाले इक्वेशन में हम एडियाबेटिक वाला इक्वेशन लगाएंगे। तो देखिए ये भी एडियाबेटिक है 1 से 2, तो 1 से 2 में क्या हो जाएगा, V टू दी पावर गामा -1 इक्वल टू कॉन्स्टेंट रहेगा, ठीक है, कॉन्स्टेंट। तो देखिए यहाँ पे T कितना है, यहाँ पे और यहाँ पे लगा दीजिए, तो T1 1 से 2 में आप लगा रहे हैं, ठीक है, प्रोसेस 1 से 2 में, तो क्या हो जाएगा T1 V1 टू दी पावर गामा -1 इज इक्वल टू T2 V2 टू दी पावर गामा -1, ठीक है। अब यहाँ से T1 आपको फाइंड करना है, T1 इक्वल टू क्या हो जाएगा V2 बाय V1 का पावर गामा -1 इंटू T2। अब देखिए अब आपको T1 को किसके टर्म्स में फाइंड करना था, T3 के टर्म्स में, लेकिन यहाँ पे T2 के टर्म्स में आया है, तो अभी छोड़ दीजिए, वो आगे चल के सॉल्व हो जाएगा, वो आगे इक्वेशन और आएगा, T2 इन टर्म्स ऑफ T3 निकाल के यहाँ पे पुट कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे V2 बाय V1 को इसको रेशियो में दिखाइए, ये रेशियो जो है ना, ये रेशियो, ये तीनों रेशियो या तो कंप्रेशन में दिखाइए नहीं तो कट ऑफ में दिखाइए। तो देखिए यहाँ पे देखिए V1 बाय V2 क्या होता है, आपका कंप्रेशन रेशियो होता है। तो यहाँ पे देखिए V2 बाय V1 है, तो यानी कि T1 इज इक्वल टू 1 बाय आर के का पावर गामा -1 इंटू T2। ये हो गया आपका एक इक्वेशन T1 निकल गया यहाँ से आपका, बस T2 का वैल्यू आप फाइंड करके यहाँ पुट कर दीजिएगा। अब T2 इन टर्म्स ऑफ T3 कैसे निकालिएगा, देखिए T2 इन टर्म्स ऑफ T3, अब आपको T2 को फाइंड करना होगा। तो T2 को चलिए फाइंड करते हैं इस प्रोसेस के थ्रू, यहाँ यहीं से फाइंड कर सकते हैं T2 को। तो देखिए ये कौन सा कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, तो कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस ये आप पढ़े होंगे, एक PV इज इक्वल टू MRT। अच्छा मैं एक बात बता दूं, यहाँ कभी कभी हम M लिखते हैं, कभी कभी N लिखते हैं, और बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं। M तब हम लेते हैं जब हम मास लेते हैं, और N जब मोल लेते हैं, नंबर ऑफ मोल्स लेते हैं। तो जनरली हम मैकेनिकल में, थर्मोडायनेमिक्स में M ही लेकर चलते हैं, मास की बात करते हैं। मोल कहाँ लेते हैं, केमिस्ट्री में लेते हैं, तो हम M लिखते हैं यहाँ पे। तो देखिए PV इज इक्वल टू MRT, ये गैस लॉ है। तो यहाँ पे अगर आप PV बाय T कर दो तो क्या आएगा आपका M और R। तो देखिए ये M कांस्टेंट है, मास कांस्टेंट रहेगा, R कांस्टेंट है, तो यानी कि PV बाय T क्या आ गया आपका कांस्टेंट, PV बाय T इक्वल टू कांस्टेंट। अब आप इसको 2 से 3 में लगा दो, तो देखिए जितना प्रेशर 2 पे उतना ही प्रेशर 3 पे है। तो यहाँ पे क्या लगाओगे P2 बाय V2 बाय T2, ठीक है, T2 इज इक्वल टू P3 नहीं लिखोगे, क्योंकि P3 पे जो प्रेशर है वो P2 के बराबर है, तो P2 ही लिख दो, P2 इंटू V3 बाय T3, ठीक है। अब यहाँ से आप T2 को कैसे फाइंड करोगे, तो P2 तो पहले आपका कैंसिल हो गया। अब T2 को इधर लेके चले जाओ और इसको T3 को इधर, यानी T2 इज इक्वल टू T3 इंटू
V2/V3, ठीक है। अब देखिए ये T2 इन टर्म्स ऑफ T3 आ गया, लेकिन ये V2/V3 को कैसे हटाओगे आप, तो V2/V3 को आप यहाँ से हटाओगे। देखिए ये कट ऑफ रेशियो का फॉर्मूला क्या है, V3/V2, लेकिन यहाँ पे क्या है V2/V3, यानी कि 1/RC हो जाएगा। तो यानी कि T2 = T3 × 1/RC, ये आपका आ गया T2 का फॉर्मूला। T2 इन टर्म्स ऑफ T3 आ गया, तो T2 को यहाँ पे पुट कर दीजिए T1 में, तो आपका T1 भी आ जाएगा इन टर्म्स ऑफ T3। देखिए ये T2 का वैल्यू इन टर्म्स ऑफ T3 है, तो यहाँ पे T2 का वैल्यू पुट कर दीजिए, T2 = तो ये आपका आ जाएगा ये वैल्यू। तो मैं इसको कर देता हूँ, ठीक है। तो T1, इसको मैं फ्रेश पेज में लिखता हूँ, T1 = 1/RK × गामा -1 × T2 का वैल्यू कितना है, T2 का वैल्यू देखिए यहाँ पे इतना है, T2 का वैल्यू T3, यहाँ मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, × T3 × 1/RC, ये आ गया। अब देखिए T1 भी T3 के टर्म में आ गया। आपका जो एफिशिएंसी का फॉर्मूला था, ये बहुत सारे पेज हो गए हैं। अब देखिए आपने सभी को फाइंड कर चुके हैं, आप T4 को फाइंड कर चुके हैं इन टर्म्स ऑफ T3, फिर T1 को फाइंड कर चुके हैं, T3 तो T3 के टर्म में है, T2 को T3 के टर्म में आप फाइंड कर चुके हैं। और आप जब इसको पुट करेंगे तो आपका जो फॉर्मूला आएगा वो आपका आएगा कंप्रेशन रेशियो के टर्म में, मतलब कि एफिशिएंसी का फॉर्मूला आएगा वो RK और RC के टर्म में आएगा। जो आप उसको पुट करेंगे तो इन सारे इक्वेशन को T1, T2, T3, सबको T4 को पुट कर दीजिए। अच्छा आप सोच सकते हैं कि हम T4 को T3 के ही टर्म में क्यों लिए हैं, किसी और के भी तो टर्म में ले सकते, आप लीजिए, लेकिन सब सारा टेम्परेचर को एक ही के टर्म में लीजिए। मान लीजिए T4 को T1 के टर्म में अगर ले रहे हैं तो T2 को भी T1 के टर्म में लीजिए, ताकि कैंसिल हो सके आपका ऊपर और नीचे से। अगर कैंसिल नहीं होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो ये हो गया आपका। जब आप इसको पुट करेंगे तो इक्वेशन कैसा आएगा, मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए जब आप एफिशिएंसी को पुट करोगे तो ये आएगा 1 - 1/गामा 1/RK का पावर गामा -1 × RC का पावर गामा -1, ठीक है, ये -1 है, × RC -1, ये आप पुट करके ला दोगे। ये डीजल साइकिल का आपका डीजल इंजन का एफिशिएंसी हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें एक क्वेश्चन पूछता है कि अगर आपका कंप्रेशन रेशियो सेम है, यानी RK का वैल्यू सेम है, अगर पेट्रोल इंजन से कंपैरिजन किया जा रहा है, ठीक है, पेट्रोल इंजन का और डीजल इंजन का दोनों का कंप्रेशन रेशियो सेम है, तो एफिशिएंसी किसकी ज़्यादा होगी, पेट्रोल इंजन की ज़्यादा होगी या डीजल इंजन की ज़्यादा होगी। ध्यान दीजिएगा ये RK का वैल्यू सेम है, तो आपका डीजल इंजन का एफिशिएंसी ज़्यादा होगा या पेट्रोल इंजन का ज़्यादा होगा। तो देखिए अगर आप पेट्रोल इंजन का अगर आपको एफिशिएंसी याद हो तो अगर आप लिखेंगे तो क्या आएगा, 1 - 1/RK का पावर गामा -1, ये होता था आपका पेट्रोल इंजन का, ये होता पेट्रोल इंजन का एफिशिएंसी। तो देखिए 1 माइनस, अब ये वाला टर्म और ये वाला टर्म इसमें एक्स्ट्रा आ गया डीजल इंजन में, तो अब इसका वैल्यू पे डिपेंड करेगा कि डीजल इंजन का एफिशिएंसी ज़्यादा होगा पेट्रोल इंजन का ज़्यादा होगा। तो मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, ठीक है, n = 1 - 1/RK का पावर गामा -1 और 1/गामा × RC का पावर गामा, सॉरी थोड़ा बहुत गंदा राइटिंग है, गामा -1/RC -1, ठीक है। अब देखिए ये वाला वैल्यू अगर ग्रेटर देन, अगर इसका वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन 1 आ जाए तो क्या होगा, ये ग्रेटर देन 1 आ गया, ऊपर में ग्रेटर देन 1 आ गया, ये वाला वैल्यू, यानी मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम। मान लीजिए इसका वैल्यू ग्रेटर देन 1 आ गया तो क्या होगा, एफिशिएंसी क्या होगा, यहाँ से 1 से हम माइनस कर रहे हैं, 1 से जितना ज़्यादा माइनस करेंगे ये ऊपर वाला वैल्यू को, ध्यान दीजिएगा, ये 1 - 1/RK, ये तो आपका पेट्रोल इंजन का एफिशिएंसी हो गई। अब इसमें आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये वाला अगर वैल्यू, टोटल वैल्यू अगर 1 से बड़ा आ जाए तो क्या होगा, डीजल इंजन का एफिशिएंसी घट जाएगा। क्योंकि देखिए मान लीजिए यहाँ पे आपका 2 आ जाए या 3 आ जाए तो 1 - 3/, या जितना ज़्यादा ये इसका वैल्यू बढ़ते जाएगा, 4 होते जाएगा, 5 होते जाएगा, 6 होते जाएगा, ये मान लीजिए 5 हो गया, ये 6 हो गया, इतना का वैल्यू, तो उतना ज़्यादा आपका एफिशिएंसी घटते जाएगा। और हम सब जानते हैं कि आपका ये अगर देखिए ये RC का वैल्यू अगर ग्रेटर देन 1 हो, अब इसको प्रूफ करना है हमको, ठीक है, कि अगर ये 1 से बड़ा होगा
अब देखिए, अब मैं आपको बता देता हूँ कि ये हमेशा 1 से बड़ा होता है, इसका वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन 1 होता है। अब इसको कैसे आप प्रूफ करोगे? तो अगर सेम कंप्रेशन रेशियो है, अगर आरके का वैल्यू सेम है, तो पेट्रोल इंजन ज़्यादा एफिशिएंट होता है डीजल इंजन के मुकाबले, क्योंकि इसका वैल्यू जो आता है वो 1 से बड़ा आएगा, और उसको मैं अभी प्रूफ करके आपको दिखाऊंगा। तो आप ये समझ गए कि डीजल इंजन का एफिशिएंसी जो होता है वो कम होता है पेट्रोल इंजन के मुकाबले, अगर कंप्रेशन रेशियो सेम है तो, आरके का वैल्यू सेम है तो। अगर कंप्रेशन रेशियो सेम होने का मतलब क्या है? डीजल और पेट्रोल इंजन दोनों का साइज सेम हो तो, क्योंकि कंप्रेशन रेशियो साइज पे ही डिपेंड करेगा कितना आप कंप्रेस कर पा रहे हो, ठीक है। तो अगर दोनों का साइज सेम है तो पेट्रोल इंजन ज़्यादा एफिशिएंट है। इसलिए हम लोग छोटे छोटे व्हीकल में, जैसे मान लीजिए मेरा बाइक हो गया ये सब में क्या लगाते हैं? पेट्रोल इंजन लगाते हैं, डीजल इंजन का यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि डीजल इंजन ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है अगर कंप्रेशन रेशियो सेम है तो इसको हम प्रूफ करते हैं कि ये ग्रेटर देन 1 कैसे आएगा। तो देखिए इसको कैसे प्रूफ करेंगे। देखिए आरसी का वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन 1 आएगा। अगर आप आरसी को देखोगे तो आरसी इज इक्वल टू क्या होता है? आरसी क्या है? कट ऑफ रेशियो है V3/V2। अब यहाँ पे डायग्राम में अगर आप देखोगे, यहाँ पे डायग्राम में V3 ज़्यादा है V2 से, डायग्राम में देखिए V3 ज़्यादा है V2 से, तो ये कट ऑफ रेशियो हमेशा आपका ज़्यादा रहेगा। कट ऑफ रेशियो 1 से हमेशा बड़ा रहेगा, V3 हमेशा बड़ा रहेगा V2 से, तो 1 से बड़ा रहेगा। अब देखिए, अब यहाँ पे लगा दीजिए बाइनोमियल एक्सपेंशन लगा दीजिए। तो यहाँ पे मान लीजिए हम ले लेते हैं आरसी इज इक्वल टू, ले लेते हैं हम आरसी इक्वल टू 1 + x ले लेते हैं, ठीक है। और x का वैल्यू क्या है? ग्रेटर देन 0 है। तो ये क्या हो गया? आरसी का वैल्यू 1 से बड़ा होगा, और आरसी का वैल्यू 1 से बड़ा होता भी है, तो इसको हम इस टाइप से लिख रहे हैं 1 + x, यहाँ पे x का वैल्यू ग्रेटर देन 0। अब यहाँ पे आरसी का पावर यानी कि 1 + x का पावर गामा, इसको आप कैसे एक्सपेंड करिएगा? तो बाइनोमियल एक्सपेंशन जब इसका करिएगा तो इसका आता है 1 + गामा इंटू एक्स प्लस गामा इंटू गामा -1/2 का फैक्टोरियल इंटू एक्स का स्क्वायर, ठीक है। ऐसा करके टर्म बढ़ते जाएगा, और आपका ये तो टर्म आ गया, मान लीजिए समथिंग गया आपका, और फिर आपका है -1। ये देखिए ये वाला -1, ये तो आप आरसी का पावर गामा को ये एक्सपेंड किए हैं। इसका पावर गामा जब रहता है, ये इसका पावर आरसी का पावर मान लीजिए यहाँ गामा था, ठीक है, आरसी का पावर गामा था, तो 1 + x का पावर गामा, तो 1 + x का पावर गामा को आप एक्सपेंड करिएगा बाइनोमियल एक्सपेंशन, तो ये कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। -1, तो यहाँ पे -1 कर दिए। ये और हायर ऑर्डर टर्म्स आते जाएगा, x³ ऐसे ऐसे टर्म्स आते जाएंगे, तो उनको हमको मटिया देना है, क्योंकि वो कुछ यूज़ नहीं है उनका। -1 आ गया। और देखिए अब यहाँ पे आरसी का नीचे में पुट करिए, नीचे में क्या है आपका? गामा है, ठीक है, यहाँ पे गामा है तो गामा लिख दीजिए, इंटू है। अब आरसी को क्या लिख सकते हैं? 1 + x लिखिए, 1 + x माइनस आरसी -1 है तो -1, ये कट गया, यानी कि गामा इंटू एक्स नीचे में बचा है, ठीक है, गामा इंटू एक्स। अब देखिए ये 1 से ये 1 कैंसिल हो गया, यानी ऊपर में आपका क्या बचा? गामा इंटू एक्स प्लस गामा इंटू गामा -1/2 फैक्टोरियल इंटू एक्स का स्क्वायर प्लस समथिंग बचते गया बाय गामा इंटू एक्स। अब देखिए ऊपर के जितने भी टर्म होंगे उन सब में गामा इंटू एक्स होगा। देखिए गामा इंटू एक्स, एक्स का क्यूब है, एक्स का स्क्वायर है, तो एक्स इससे कॉमन ले सकते हैं, तो ऊपर के आगे भी बढ़ते जाएगा गामा, आगे भी जाते जाएगा गामा x³ आ जाएगा। तो आप सारे टर्म्स ऊपर के टर्म से गामा इंटू एक्स को लेकर कैंसिल कर दीजिए, तो क्या बच जाएगा? गामा इंटू एक्स को लेके तो 1 प्लस ये 1 आ जाएगा यहाँ पे, क्योंकि गामा इंटू एक्स को आप कॉमन लोगे ऊपर से गामा इंटू एक्स को, तो क्या होगा? 1 आ जाएगा यहाँ पे। देखिए मैं करके ही दिखा देता हूँ, गामा इंटू एक्स कॉमन लिए तो 1 प्लस गामा -1/2 का फैक्टोरियल इंटू गामा इंटू एक्स प्लस ये बढ़ते जाएगा आगे, ठीक है। अब देखिए ये 1 प्लस समथिंग है, अब ये जो भी आएगा वैल्यू, अब ये गामा एक्स कैंसिल हो जाएगा, गामा एक्स नीचे नीचे, अब ये 1 प्लस समथिंग आया वैल्यू, तो ये हमेशा 1 से बड़ा होगा, इसका वैल्यू 1 प्लस समथिंग तो 1 से बड़ा होगा। तो यही तो प्रूफ करना था हमको, अगर इसका वैल्यू 1 से बड़ा होगा, 1 से बड़ा होगा तो क्या होगा? एफिशिएंसी जो होगी वो पेट्रोल इंजन से आपकी कम हो जाएगी, क्योंकि 1 से बड़ा हो जाएगा तो ऊपर वाला वैल्यू जो होगा वो मान लीजिए 2, 3, 4 ऐसा आएगा, तो यहाँ तो 1 से बड़ा आ रहा है वैल्यू। तो बस यही थी, पेट्रोल इंजन की एफिशिएंसी कम होती है अगर कंप्रेशन रेशियो सेम हो तो, सॉरी डीजल इंजन की एफिशिएंसी कम होती है अगर आरके का वैल्यू सेम हो तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, जहाँ हम डुअल साइकिल के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और हाँ यार
चैनल को शेयर वेयर करें दोस्तों तक अगर वीडियो पसंद आती है तो। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में।